आमे शोइथिबा समय आम पाखे कहीं जड़े जदि घुंगुड़ी मारे ताहले निश्चित भाव आम निद्रार व्याघात होता है और आम विरक्ति होता किंतु वास्तविक भाव विरक्त हूँ ना। यही जो व्यक्ति जी की घुंगुड़ी मारुंट परवर्ती समय हुए तो हृदघात होबार संभावना रही है। सेटा किभली ना जदि आपणकर स्नोरिंग जो आप ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया रोग में आक्रांत होता द्वारा आपणकर उच्च रक्तचाप होता है एवं ये जो उच्च रक्तचाप सेटा रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन सहजरे औषध द्वारा सेटा नियंत्रित हुए ना। ता फल अनियंत्रित उच्च रक्तचाप परवर्ती समय हृदघात आक्रांत करार संभावना रही है। एवं ये जो विभिन्न प्रकार हृदघात होता है ता भितर गोटे निर्दिष्ट प्रकार हृदघात होची सडन कार्डियक डेथ बा अनेक समय आम शुणी था जड़े व्यक्ति शोइथिबा समय ही तांकर हृदघात है और मृत्युवरण कले। तेणु जदि आपण जनाशुना कौन व्यक्ति स्नोरिंग करूथांती ताहले अजथा अवहेला नकरी तांकर परीक्षा करई नियंतु